तो दोस्तों अगर ये ज़िनर ही हमसे गलत लगेंगे ना तो वोल्टेज नहीं सही बनेंगे। यहाँ पे डायोड वगैरह A2 वगैरह लगाने की कोशिश नहीं करनी, आपने यहाँ पे ज़िनर लगाने हैं। अगर आप रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों ये मेरे पास 4.2 किलोवाट का फ्रोनस का सोलर इन्वर्टर आया है मियाँ वाली से, और ये कारीगर भाई ने भेजा है और इसके साथ कुछ IGBT हैं, कुछ पेच हैं शॉपर में। तो मैं इसको ओपन करता हूँ, ओपन करके चेक करता हूँ। ये सबसे बड़ी बात है ना जो पाकिस्तान में ख़ास तौर पे, कि पाकिस्तान में जो सबसे मुश्किल काम है ना वो है अतमाद बनाना। मेरी शॉप वेहाड़ी में है, लेकिन ये मेरे पास मियाँ वाली से आया है। कारीगर ने मेरे ऊपर अतमाद किया और मुझे चाहिए कि अतमाद बनाना सबसे मुश्किल काम ही दोस्तों अतमाद बनाना है। तो इंशाल्लाह जो मैं इसके ऊपर काम करूँगा, एक तो यह है कि मैं उससे बिल्कुल माकूल और मुनासिब जो है इसकी मजदूरी लूँगा, और जो इसका काम है कोशिश करूँगा अच्छा करके दूँ, ताकि जो मैकेनिक हजरात मुझ पे एतबार करते हैं और पार्सल मुझे ये सेंड करते हैं उनका शुक्रिया। ये देखें मैं आपको और भी दिखाता हूँ, पार्सल मेरे पास और भी आए हुए हैं काफ़ी सारे। ठीक है जी, ये चेक करें, ये अभी तक मैंने ओपन नहीं किए। तो माशाल्लाह से जो पार्सल भेजते हैं कारीगर हजरात एतमाद करते हैं। इंशाल्लाह मेरी कोशिश है कि उनका एतमाद बना रहे। तो चलें, ये मियाँ वाली वाला जो है ये मैं ओपन करता हूँ, फिर मैं चेक करता हूँ इंशाल्लाह इसमें क्या इशू है। IGBT वगैरह तो शॉपर में है, बाकी देखते हैं इसमें क्या क्या काम हुआ है। अच्छा जी, इन्वर्टर मैंने ओपन किया। हालात जो है ना जी कुछ मुझे नाजुक लग रहे हैं। एक तो ये है कि इंडक्टर कोयल जली हुई है इसमें से, जो सबसे बड़ा इशू है वो इंडक्टर कोयल का होगा। ठीक है, और इसके अलावा जो है IGBT वगैरह निकाले हुए हैं, मेरा ख्याल एक PF निकाला हुआ है, बाकी IGBT वगैरह तो शॉपर में हैं। और नीचे से इसके हालात देखते हैं कि नीचे से क्या हालात हैं इसके। नीचे से भी दोस्तों इसके कुछ नाजुक ही हालात हैं। उसकी वजह यह है कि मैं आपको बताता जाऊं कि ये IGBT का बार बार जलना और क्यों जलते हैं, क्योंकि दोस्तों देखें जिस वक्त इंडक्टर कोयल हीट हो चुकी है ना, तो ये अपनी हैंनरी छोड़ गई है। इंडक्टर कोयल जो इसकी हीट हो चुकी है ये हैंनरी छोड़ गई है। जब भी इसके ऊपर लोड आएगा तो ये शॉर्ट होंगे IGBT, चाहे ये 2 अदद हों, चाहे 4 अदद हों, चाहे 9 अदद हों, लेकिन ये शॉर्ट होंगे सिर्फ इस इंडक्टर कोयल की वजह से, क्योंकि वो हो गई है हीटअप होने की वजह से वो क्रॉस हो गई है, वो अपनी हैंनरी जो है छोड़ गई है। 2.2 या 3.3 जितनी भी हैंनरी थी उसकी वो ख़त्म कर गई है। और इसके अलावा जो है ये देखें इसके DC सेक्शन के ऊपर भी काम हुआ है काफ़ी सारा, मैंने देख लिया। ये डायोड वगैरह यहाँ से निकाले हुए हैं। यहाँ पे दोस्तों अगर आपके पास बोर्ड होता है तो यहाँ पे जो ज़िनर लगने हैं वो J3 होते हैं, 18 वोल्ट के यहाँ पे लगे होते हैं। ठीक हो गया जी, आपने 18 वोल्ट के यहाँ पे ज़िनर लगाने हैं। आपने यहाँ पे डायोड वगैरह A2 वगैरह लगाने की कोशिश नहीं करनी, आपने यहाँ पे ज़िनर लगाने हैं अगर आपके पास यहाँ पे बोर्ड आता है। और सबसे जो इसमें फ़ॉल्ट आ रहा है, पेचीदा फ़ॉल्ट, जिस वजह से ये ऑटो कपलर वगैरह निकाले होंगे, ये IGBT वगैरह निकाले होंगे, वो यही है कि इंडक्टर कोयल हीट होने की वजह से आपकी हैंनरी काम करना छोड़ गई है। जो HT वाली आपकी आउटपुट की सप्लाई बनती है वो कंट्रोल ही नहीं हो पा रही, और वो डायरेक्टली ही बाहर आ जाती है। जितने वोल्टेज यानी कि हाई वोल्टेज की फ्रीक्वेंसी, हाई वोल्टेज आ जाते हैं बाहर, उसकी वजह से आउटपुट आती है। उसकी वजह से ये बार बार IGBT आपके ब्लास्ट भी होंगे, हीट भी होंगे, और ये सेट अच्छे से वर्किंग भी नहीं करेगा। तो इसमें बोर्ड में काफ़ी सारा काम हुआ है। ये मेरे पास है मियाँ वाली से, तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा, मैं इसके ऊपर कोशिश करूँगा इंशाल्लाह कि ये जो है ओरिजिनल तरीके से बन जाए और इसमें क्लेम भी ना आए। और मैं सबसे पहले जो है इसकी इंडक्टर कोयल का इंतज़ाम करता हूँ कि कहीं से मुझे इंडक्टर कोयल जेन्युइन मिल जाए। ठीक हो गया जी, मैं देखता हूँ मेरे पास पुराने सेट जो है ख़रीदे हुए होते हैं, तो अगर उनमें से कोई भी हुआ सेट इंशाल्लाह तो मैं उसमें से इंडक्टर कोयल इसकी निकाल के इसकी जेन्युइन पहले वो इंस्टॉल करूँगा, फिर इसके DC सेक्शन को ओके करूँगा, फिर AC सेक्शन को भी ओके करूँगा, और इंशाल्लाह फिर भाई को जेन्युइन ये इसके SMD डायोड वगैरह W9 और J3 वगैरह रिप्लेस हुए हैं। ये भी इंशाल्लाह इसके बारे में भी आपको बताऊंगा कि कौन सा कहाँ पे लगना है। जैसे साथ साथ काम करता जाऊंगा वैसे साथ साथ इंशाल्लाह आपको गाइड करता जाऊंगा। अच्छा जी, ऑटो कपलर मैंने इंस्टॉल किए। ऑटो कपलर इंस्टॉल करते वक्त जब मैंने इसके वोल्टेज चेक किए तो वोल्टेज जो है वो गलत ज़िनर लगे हुए थे इनके ऊपर। तो दोस्तों अगर ये ज़िनर ही हमसे गलत लगेंगे ना तो वोल्टेज नहीं सही बनेंगे। फिर हम क्या करेंगे, जब यहाँ पे वोल्टेज नहीं सही बनेंगे फिर हम क्या करेंगे, यहाँ से ऑटो कपलर निकाल लेंगे, ऑटो कपलर को चेक करेंगे। ठीक है ना। तो जिस दोस्त के ये मेरे पास आया उसने देखें ये 2 ऑटो कपलर निकाले हुए थे, लेकिन मैंने नए इंस्टॉल कर दिए। उसमें
मेन इश्यू यही फिर के ऑटो कपलर नए इंस्टॉल करने के बाद भी यहाँ पे वोल्टेज नहीं बने, IGBT के ऊपर वोल्टेज नहीं बने। तो वो कहाँ से बनने थे? वो बनने थे यहाँ से। तो जब मैंने यहाँ से चेक किया तो ये टोटल ज़ीनर जो है गलत लगे हुए थे, नंबर भी गलत, कोई 12 वोल्ट का, कोई 8 वोल्ट का। दोस्तों ऐसे ज़ीनर ये नहीं लगने। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि जो सबसे ऊपर ये वाला है ना, जिसके सामने बिल्कुल RMS-J लगा हुआ है, RMS-1J, इसके सामने लगना है J3, ठीक है। इसके नीचे लगना है W9, फिर W9, ठीक हो गया जी। फिर आपका आ गया जी W9, फिर J3, ठीक हो गया जी। फिर यहाँ पे J3 और फिर यहाँ पे W9। इस दोस्त ने यहाँ पे भी एक और लगाया हुआ था, ये मैंने उतार दिया। तो ये मैं उतार रहा हूँ, रिप्लेस कर रहा हूँ। मेरे पास बिल्कुल न्यू SMD होते हैं, ये मैं J3 वगैरह जो ओरिजिनल पार्ट्स वो मेरे पास होता है। अगर किसी दोस्त को चाहिए तो वो मंगवा भी सकता है मुझसे। तो ये मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ। ये देखिए W9 पड़ा हुआ है, ये J3, ये मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ। मैंने कहा चलें आपके इल्म में इजाफा करता जाऊँ, कौन सा ज़ेनर कहाँ पे लगना है वो भी आपको बताता जाऊँ। अच्छा जी, ये मैंने माशाल्लाह से इसका काम किया। मियाँ वाली से आया था ये सोलर इन्वर्टर 4.2 किलोवाट फ्रोनस का। तो देखें मैंने इसके जो IGBT लगाए हैं टोटल जेन्युइन, और 9 के 9 पीस लगाए हैं एक जैसे। जिसके साथ आए थे ना दोस्तों वो जले हुए थे, ठीक है। और सबसे बेस्ट चीज़ ये हुई कि इस भाई के मुकद्दर अच्छे कि जैसी इंडक्टर कोयल हमें चाहिए थी, ये जली हुई थी इसकी, तो वैसी ही हमें मिल गई। ये मेरे पास पुराना बोर्ड पड़ा हुआ था, तो इसमें से मैंने निकाल के जो है इधर इंस्टॉल कर दी है। तो माशाल्लाह से ये अब वैसे ही चलेगा, जेन्युइन तरीके से ही चलेगा। इसके ऊपर बल्कि पहले से भी ज़्यादा लोड चलेगा। उसकी वजह यह है कि दोस्तों मैंने यहाँ पे जो IGBT लगाया है वो है 60N65। तो इसमें जो जेन्युइन आता है वो होता है 40T65 या 40N65 या 40T65 लगा होता है, लेकिन मैंने इसमें 60N65 लगाया। अच्छा IGBT लगाया, अपनी तरफ से अच्छा काम किया। DC सेक्शन, AC सेक्शन, IGBT और इसके डायोड वगैरह, इंशाल्लाह इसका मैंने बहुत अच्छा काम किया। अब करते हैं इसको ऑन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये हो गया जी ऑन, इंशाल्लाह ये चलेगा बिल्कुल ओरिजिनल तरीके से। ये अभी आपको 220 वोल्ट देखें आ चुके हैं, ये वाले 220 वोल्ट, ठीक हो गया जी। और माशाल्लाह से ओरिजिनल तरीके से ये काम करेगा बिल्कुल जेन्युइन तरीके से, जैसे समझ ले कि अभी ये कंपनी से हो क्या है। इंशाल्लाह ऐसे ही काम करेगा दोस्तों। ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए और हमारे पास कुरियर भेजने के लिए हमारा एड्रेस आपके पास लाजमी डिस्प्ले के ऊपर आएगा। और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल का विजिट करें। इंशाल्लाह आपको ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो देखने को ज़रूर मिलेगी। नेक्स्ट वीडियो आपसे जा चाहता हूँ आपका दोस्त मोहम्मद अकरम। अल्लाह हाफिज़।